मौसम में बदलाव, फ्लू आदि के कारण खांसी आने लगती है। वही कई बार खांसी कई दिनों तक आती रहती है और सिरप या दवाई असर नहीं करती है। बहुत ज़्यादा खांसी आने से आप ना तो कोई काम ठीक से कर पाते हैं और ना ही सो पाते हैं। अगर आपको गीली खांसी की शिकायत होती है तो बलगम बनता है, जिससे फेफड़े को साफ करने के लिए बलगम या कफ बनता है। लेकिन सूखी खांसी से बलगम नहीं बनता है। आमतौर पर सूखी खांसी फ्लू या सर्दी के बाद कई दिनों तक रहती है। इस मौसम में सूखी खांसी कई लोगों को परेशान करती है। खांसी के कारण कई बार तो पूरी रात नींद नहीं आती है। ऐसे में अगर आपको भी खांसी आ रही है और दवाई असर नहीं कर रही है तो कुछ घरेलू उपाय को आप अपनाकर अपनी सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। बिना दवाई के भी खांसी की समस्या से जल्द छुटकारा मिल सकता है। तो आज के घर के नुस्खे के वीडियो में मैं आपको लेकर आई हूँ खांसी से छुटकारा पाने के लिए बेहतरीन घरेलू उपाय। लेकिन आज की वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल घर के नुस्खे पर नए हैं तो जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सबको बताने जा रही हूँ सिर्फ खान पान सही करके खांसी ठीक करने के सरल और घरेलू उपाय। खांसी इतने प्रकार की होती है कि आपको नाम भी बताने में मुश्किल होता है। अदरक और नमक। बहुत ज़्यादा खांसी से परेशान हो तो अदरक के छोटे से टुकड़े में एक चुटकी नमक छिड़ककर अपने दांतों के नीचे दबा लीजिए। इससे अदरक का रस धीरे धीरे आपके गले तक पहुंचता है। अदरक के टुकड़े का रस 5 या 8 मिनट तक लेते रहें। इससे आपकी खांसी बहुत जल्दी आराम मिलेगी और आपको राहत भी होगा। काली मिर्च और शहद। शहद और काली मिर्च को मिलाकर सेवन करने से भी खांसी से छुटकारा मिल सकता है। इसके लिए 4-5 काली मिर्च को पीसकर पाउडर बना लें। काली मिर्च पाउडर में शहद मिलाकर चटनी की तरह सेवन करें। आपकी खांसी बहुत जल्दी आराम मिलेगी। अदरक और शहद। अदरक और शहद दोनों ही सूखी खांसी से राहत पहुंचा सकती है। शहद और अदरक में मुलेठी मिलाकर सेवन करें। यह 3 इम्यूनिटी बढ़ाने में फायदेमंद होती है। 1 चम्मच शहद में अदरक के रस का सेवन करें। गले को सूखने से बचाने के लिए मुलेठी की छोटी सी डंडी को मुंह में रख लें। यह गले की खराश को दूर करती है और आपके गले को बहुत जल्दी राहत दिलाती है। गर्म पानी में शहद। खांसी से आराम पाने के लिए हल्के गर्म पानी में शहद मिलाकर पिएं। रोजाना शहद का सेवन में सूखी खांसी से राहत मिलती है। रात में शहद मिलाकर गुनगुना पानी में पीने से खराश दूर होती है और आपको रात को खांसी भी नहीं आती है, जिससे आप सोने में परेशानी नहीं होती है और आपको राहत मिलता है। गर्म तरल पदार्थ खाएं। यदि आप सूखी खांसी से पीड़ित हैं तो हाइड्रेटेड रहना महत्वपूर्ण है। इस दौरान में गर्म तरल पदार्थ खाएं, जैसे कि चाय, गर्म पानी और साफ शोरबा आरामदायक होते हैं। वे गले में खराश और खांसी से लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा इससे सूखी खांसी को तुरंत राहत मिलता है, जिससे आप आराम से रह सकते हैं या आप सो सकते हैं। भाप। भाप नाक गुहा में वायुमार्ग को आराम और चिकनाई देती है, इसलिए यह सूखी खांसी में राहत देता है और वायुमार्ग की सूजन से लड़ने में भी सहायता करता है। भाप हमारे गले में जाकर हमें बहुत फायदेमंद करता है और हमारा गला भी सूखने नहीं देता है। हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध सूखी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। घरेलू उपचारों में से यह एक है। हल्दी को एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी-इन्फ्लेमेटरी के रूप में जाना जाता है, जो संक्रमण के इलाज में मदद करता है और आपकी खांसी को बहुत ज़्यादा फायदा करता है। यह घरेलू नुस्खा बहुत ज़्यादा फायदेमंद करता है और इसे गोल्डन मिल्क के नाम से भी जाना जाता है। बहुत से लोग सूखी खांसी और गले की अन्य बीमारियों के लिए इलाज के रूप में हल्दी और दूध का प्रयोग करते हैं। शहद। सूखी खांसी में राहत पाने के लिए शहद का प्रयोग करें। यह कई अलग अलग घरेलू उपचारों में से एक है। शहद हर एक चीज में फायदेमंद करता है। 12 महीने से कम उम्र के बच्चे के लिए शहद की सलाह नहीं दी जाती, यह जानना बहुत महत्वपूर्ण है। शहद में सूजन रोधी गुण होते हैं जो गले को आराम देने में मदद करते हैं।
शहद के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि इसका सेवन विभिन्न तरीकों से किया जा सकता है, जैसे कि गर्म दूध या पानी में 1 चम्मच मिलाकर या सिर्फ 1 चम्मच शहद मिलाकर आप खा सकते हैं। मसाला चाय सूखी खांसी के घरेलू उपचारों में से एक है। भारतीय घरों में इसका प्रयोग काफ़ी समय से किया जाता है। आप इसमें काली मिर्च, दालचीनी पाउडर, इलायची और लौंग का पैक भी मिला सकते हैं, क्योंकि यह सूखी खांसी से भी राहत देता है। गले में जलन को शांत करने के अलावा इलायची और लौंग की गुणवत्ता बहुत ज़्यादा फायदेमंद करता है। इसके अलावा मसाला चाय से प्रदूषण और धूल के कणों को खांसी पैदा करने वाले दुष्प्रभावों को मुकाबला करता है और यह बहुत ज़्यादा फायदेमंद करता है, जिससे आपकी खांसी को राहत मिलता है और आप आराम से सो भी सकते हैं। अदरक, खांसी के लिए अदरक भी काफ़ी फायदेमंद होता है। वायुमार्ग की परतों को खोलने में मदद करते हैं। इसका मतलब यह होता है कि ताज़ा अदरक सूखी खांसी के घरेलू उपचार में से सबसे फायदेमंद होता है। सूखी खांसी से राहत पाने के लिए मरीज को सीधे अदरक के ताज़े टुकड़ों पर थोड़ा सा नमक छिड़ककर चबा सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि अदरक की चाय, जिसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर आप चाय को पी सकते हैं। आपकी खांसी को बहुत जल्दी राहत मिलेगा। तुलसी औषधीय गुणों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। खांसी और रोग प्रतिरोधक क्षमता और ऊर्जा बढ़ाने में भी सहायता करता है। आप इसमें तुलसी की पत्तियों को मिलाकर चाय बना सकते हैं और आप पी सकते हैं। नमक पानी के गरारे करें। हमने सबसे अच्छे और आसान को आखिरी के लिए बचाकर रखा है। नमक के पानी में गरारे करना एक सरल उपाय है और गले में खराश और खांसी का सबसे प्रभावी उपचार है और आपकी खांसी को भी राहत मिलता है। आधा चम्मच नमक लें और इसे 1 कप गर्म पानी में घुलने तक डालें। घोल को ठंडा होने दें और इससे गरारे करें। हर दिन कई बार उपाय करने से सुधार होता है। इसलिए आप खांसी अगर आपकी ज़्यादा है तो आप नमक पानी का गरारे भी कर सकते हैं। इससे आपकी खांसी को काफ़ी ज़्यादा राहत मिलता है और आपको सोने में भी तकलीफ नहीं होती है और आपको आराम भी मिलता है। ध्यान दें, बच्चों को नमक का पानी देने से बचें, क्योंकि वे ठीक से गरारे नहीं कर पाते हैं और इससे निगलना हानिकारक हो सकता है। और सोने से पहले अपने सिर और गर्दन को ऊपर उठाएं। पीठ के बल या करवट लेकर सोने से आपके गले में बलगम जमा हो सकता है, जिससे खांसी हो सकती है। इससे बचने के लिए अपने सिर और गर्दन को थोड़ा ऊपर उठाने के लिए कुछ तकिए बिछा लें या एक पंचर का उपयोग करें, जिससे आपको खांसी नहीं आएगी। पुरानी खांसी के सबसे आम कारण नाक से टपकना, अस्थमा और पेट से एसिड हो सकता है, जिससे आपकी खांसी जल्दी ठीक नहीं होती है। आप गर्म दूध भी पी सकते हैं, जिससे आपकी खांसी और जल्दी आराम मिलती है और आपको सोने में भी कोई तकलीफ नहीं होता है। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।